मकानों को थोड़ा कच्चा रहने दो, उगने दो नन्हा पौधा, देखने दो उसे घर के भीतर क्या क्या उगा है, आने दो तितलियों को मेहमान बनकर मौसम का। बारिश की फुहार जब टकराए कच्चे आंगन से, तो गुलदाउदी की सुगंध घुल जाए मिट्टी की सौंधी गंध से, लोबान महके और तुलसी का क्यारा जीवित हो जाए। तुम्हारे आलीशान पक्के मकान नहीं सोख पाएंगे आंसू, आंसू जो गिरेंगे रात भर संगमरमर के फर्श पर। मकानों को थोड़ा कच्चा रहने दो। भीतर का शोर बाहर के कोलाहल से तोड़ देगा तादात्म्य। साउंड प्रूफ दरवाजे, पार्क के बच्चों की किलकारी सुने बिना खोखले बस चीं चीं की आवाज़ पहचानेंगे। चमचमाती सफ़ेद दीवारें अंधी हो जाएंगी अपनी ही चकाचौंध में। एक दूसरे को हाथ से टटोलती बेजान दीवारें बंद दरवाज़ों के अंधेरे अपार्टमेंट में रोशनदान ढूंढेंगी, और किसी भूखे आदमी से टूट जाएंगी धूप का एक टुकड़ा देखकर। लिफ्ट के बटन दबाते नीचे ऊपर ऊपर नीचे करते बच्चे भूल जाएंगे रेत में घर बनाना। कुलाचे भरती बारिश की मासूम फुहार किसी जिद्दी बच्चे सी अंदर आने को तरसती खिड़की के वाटरप्रूफ शीशों से अपना सर पटक कर आत्महत्या कर लेंगी। तुम्हारे एयर कंडीशनर खिड़कियां बंद करने पर मजबूर कर देंगे, तोड़ देंगे एक गिलहरी की आवक जावक। इंसानों की कमी के चलते आंखों को आदत हो जाएगी खाली दीवार से टकराकर वापस लौट जाने की। अवसादग्रस्त झाइयाँ बढ़ाएंगी डॉक्टरों की झोली की आवक। टटोलेंगी तड़पती मृत उंगलियाँ अखबार की सुर्खियों में, गगनचुंबी 50वें माले के कई दिनों से बंद पड़े फ्लैट में ड्रग्स की ओवरडोज से हुई अपनी ही मौत को। इमारतों को ऊंचा और ऊंचा करने का पागलपन छीन लेगा बच्चों से उनकी छत। चांद बैठा रहेगा उदास पेड़ की टहनी पर, स्लेट पर चौक से पतंग बनाएगा। तारों को पढ़ने नहीं जाएगा छत पर फिर कोई मस्त मौला, जाएंगे तो बस कुछ आत्मघाती, देह से सदा के लिए छुटकारा पाने ऊपर और ऊपर। तुम यदि जीवित रहना चाहते हो तो मकानों को थोड़ा कच्चा रहने दो, उगने दो घास यहाँ वहाँ, घर को सांस लेने दो।